वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम बना रहे हैं नई डिश। तो पूछो क्या बनाएंगे नई डिश में। हम बना रहे हैं पालक चिकन। तो आओ मैं आपको दिखाती हूँ उसकी रेसिपी। ये हमारी पालक धुल चुकी है, मैंने इसका पानी निकलने के लिए रखी है। बस इसके बाद मैं इसको उबलने रखती हूँ। बस इसका पानी निकल ही चुका है ऑलरेडी। तो मैं आपको दिखाती हूँ। अभी मैं इसको कुकर में डालूँगी उबलने के लिए, तो मैं आपको दिखाती हूँ। अभी मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा पानी, जिससे पालक उबल जाएगी। इतना बहुत है। हम इसके अंदर डाल रहे हैं पालक। हमारी पालक डल चुकी है। मैंने पालक रख दी है उबलने के लिए। अब इसमें 2-3 सीटी आएगी तो ये उबल जाएगी। मैं आपको मिलती हूँ अभी। ये देखिए मेरा पेस्ट, प्याज, अदरक, लहसुन और ये टमाटर हमारे अलग से हैं, जिसमें हम अभी इन तीनों का पेस्ट बनाएंगे। और इसका पेस्ट हम बाद में बनाएंगे। पहले हम प्याज का करेंगे, फिर हम इसका करेंगे। और ये मेरे मसाले हैं: नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी, हींग और ये लाल मिर्ची है और ये मेरी कश्मीरी मिर्ची है। तो आप लोग देखिए मेरी रेसिपी। इस हमारा चिकन मिल चुका है। अभी हमने इसको फ्राई होने के लिए ऑयल के अंदर डाल दिया है। अभी ये फ्राई हो जाएगा। अभी ये फ्राई जस्ट अभी डाला है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ जीरा पहले, ठीक है। उसके बाद हम डालेंगे तेज पत्ता, अब इसके बाद हम डालेंगे कस्तूरी मेथी, अब मैं डाल रही हूँ पेस्ट लहसुन, अदरक और प्याज का। हम इसमें डाल रहे हैं पानी जो बचा हुआ है, उसको मिक्स हो जाएगा वो। और इसको कर लेते हैं फ्राई। हम इसमें चिकन डाल रहे हैं, इसको मैं मिक्स कर लेंगे। हम इसमें डाल रहे हैं पालक का पेस्ट, हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें डाल रहे हैं दही, जब हमारे 20 मिनट हो गए तो अब हम देखते हैं खोलकर। तो बहुत ज़्यादा गर्म है। देखिए इसका कलर अब ये हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे मक्खन। अब हम इसमें डाल रहे हैं मक्खन, जो मैंने पहले ही आधा कटिंग करके रखा था। ये डाल दूँ मैं, इसमें छोड़ दिया मैंने। अब इसको मिक्स कर देती हूँ। ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो मैं कर रही हूँ गैस बंद, ठीक है। ये देखिए मेरा पालक चिकन रेडी है। और मैंने साथ में बनाई है मैदे की रोटी। तो ये बहुत टेस्टी बना है। इसमें मैंने मक्खन भी फुल दबा कर डाला है। तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए।